ये एक ऐसा चेहरा है जो अपनी रियल एक्टिंग के नाम पर जाना जाता है। आपको नाना पाटेकर की क्रांतिवीर मूवी तो पता होगी दोस्तों, इसमें एक मशहूर डायलॉग था, आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने, अब मुझे लटका देंगे, जबान ऐसे बाहर आएगी, आंखें निकल आएंगी, आप लोग ये तमाशा देखोगे, चर्चा करोगे, घर जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओगे। चलिए इसके बारे में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ दोस्तों। जब क्रांतिवीर की शूटिंग हो रही थी तो नाना पाटेकर की तबीयत अचानक से ख़राब हो गई थी और वो हॉस्पिटल में एडमिट थे। पर इसके डायरेक्टर ने अचानक 3,000 ऑडियंस शूटिंग के लिए बुलाई हुई थी और नाना पाटेकर वहाँ पर होने की वजह से शूटिंग हो नहीं पा रही थी। पर नाना पाटेकर को जब पता चला कि 3,000 ऑडियंस आई हुई है, नाना पाटेकर ने डायरेक्टर से कहा कि हम शूटिंग करेंगे, आप बस 5 कैमरे लगा दीजिए, मैं क्या बोलने वाला हूँ ये मुझे नहीं पता है, पर शूटिंग होगी। और नाना पाटेकर ने अपने दिल से 5 मिनट का ये डायलॉग इतना बेहतरीन तरीके से शूट कर लिया दोस्तों कि इस मूवी का सबसे बेहतरीन डायलॉग यही। आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने, अब मुझे लटका देंगे, जुबान ऐसी बाहर आएगी, आंखें बाहर आएगी, थोड़ी देर लटकता रहूंगा, फिर ये मेरा भाई मुझे नीचे उतार देगा, फिर आप चर्चा करते घर चले जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओगे। तुम्हारी ये नामर्दानगी, बुजदिली एक दिन इस देश की मौत का तमाशा इसी खामोशी से देखेगी। कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें, कुछ नहीं, तुम्हारी जिंदगी में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। अंधेरे में रहने की आदत पड़ी है तुमको, गुलामी करने की आदत पड़ी है, पहले राजा महाराजाओं की गुलामी की, फिर अंग्रेजों की, अब चंद गद्दार नेताओं की और गुंडों की। धर्म के नाम पर ये तुम्हें बहकाते हैं, तुम एक दूसरे के गले काट रहे हो, काटो काटो। ऊपर वाला भी ऊपर से देखता होगा तो उसे शर्म आती होगी, सोचता होगा मैंने सबसे खूबसूरत चीज बनाई थी इंसान, इंसान, नीचे देखा तो सब कीड़े बन गए, कीड़े कीड़े, रेंगते रहो, सड़ते रहो और मरो, आए और गए, खेल खत्म, क्यों जिए मालूम नहीं, क्यों मरे मालूम नहीं। कलम वाली भाई क्रांति लाना चाहती थी, कलम के जोर पर काले वर्तमान को खत्म करना चाहती थी, कौन समझा उसकी बात को, सब साले मुर्दे जिंदा लाशें, किसे जगाती हो, मैं जाग गया, कुछ अच्छा काम करके जा रहा हूं, सुकून है, लेकिन ध्यान में रखना तुम्हारी ये खामोशी कल तुम्हारे बच्चों